भाई यहाँ पे पुलिस रहेंगे। मैं आज के वीडियो में कुछ ज़्यादा बकबक कर नहीं रहा हूँ, ऐसा पता नहीं क्यों। मैं एकदम चुप हूँ, मज़ा आ रहा है। मैं बस राइड को फील कर रहा हूँ, एंजॉय कर रहा हूँ, यही चल रहा है बस अपने माइंड में भाई। अरे बाप रे, सामने पुलिस चौकी एकदम बड़ी वाली, वो भी। ओहो, बोलते हैं टेस्ला लाएंगे इंडिया में। ये टेस्ला इसे रोक पाएगी भाई? खतरनाक है भाई, पूरा एकदम वाट लगा दिया है। टेस्ला वेस्ला कुछ नहीं चल पाएगी भाई यहाँ पे तो। ऑटोमेटिक सिस्टम तो भूल ही जाओ, खास करके ऐसे सिटी में जहाँ पे कोई रूल फॉलो नहीं करता। मैं क्यों, इतना दूध का दूल्हा थोड़ी हूँ भाई, जो है सो है। अब मतलब मैं रूल फॉलो तब नहीं करता जब एक्चुअल में ऐसा है कि भाई खाली वाली रोड है, अब सिग्नल लगा है बट देयर इज़ नो वन, आसपास नहीं, सामने नहीं कोई, तो क्या फ़ायदा भाई, निकल लो चुपचाप। तो वैसे वाला रूल तोड़ता हूँ, वैसे मैं ज़्यादा कुछ बड़ा वाला तो रूल नहीं तोड़ता मैं। मस्त लग रहा है, मस्त एकदम, सुबह सुबह साउंड एंड ये इफेक्ट वगैरह। पूरा मचा देता हूँ मैं भाई। मेरे को 360 लेना पड़ेगा भाई, रिएक्शंस इतने आते हैं ना तुम्हारे भाई को कि क्या बोले। बट क्या करें, वो हम लोग रिकॉर्ड नहीं कर पाते ना, 360 कैमरा नहीं है अपने पास। मैंने पहले 360 कैमरा ही लिया था वैसे मोटो ब्लॉगिंग के लिए, फिर मैंने चेंज कर दिया। मैंने उसको बेच के GoPro ले लिया। अब मेरे को 360 की भी ज़रूरत है, सोच रहा हूँ एक 360 सेकेंड हैंड ले लेना चाहिए मुझे, ताकि पब्लिक रिएक्शंस वाले तो वीडियो भी बन सकते हैं। मतलब मैं जानता हूँ वैसे बन सकते हैं। उफ, क्या धूप है भाई, मज़ा आ रहा है एकदम, मस्त फील हो रहा है एकदम, गरम गरम लग रहा है। हीटर वैसे आर से भी कम नहीं, अपनी हीटर से कम नहीं, मस्त ये भी हीटिंग का फील दे रही है पैर पे। पैर तो मेरा एकदम कड़क में, क्या बोलते हैं उसको, कड़क में गर्म हुआ है। कभी कभी ऐसा लगता है मतलब मैं खड़ा हूँ और अचानक से कोई पुलिस वाला आ जाए, मेरा चाबी निकाल ले, और वो ऑफ ड्यूटी हो। ऑफ ड्यूटी बोले तो उसने टी शर्ट पहना नहीं, टी शर्ट बोले तो अपना जो ड्रेस रहता है पुलिस वाला वो पहना नहीं है। मैं भाई सीधा बोलूँगा चाबी लगा, ऑफ ड्यूटी पुलिस ऑफिसर। ध्यान रखना, वैसे नॉलेज के लिए बताता हूँ। मेरा एक वकील दोस्त है, वो उसने बताया था मुझे, तो उसने बोलता अगर ऑफ ड्यूटी पुलिस ऑफिसर है जिसने टी शर्ट कुछ नहीं पहना है, वो तुम्हारा चाबी नहीं निकाल सकता, वो तुमको लाइसेंस नहीं मांग सकता, वो कुछ नहीं कर सकता। ऑफ ड्यूटी पर्सन वो एक आम आदमी है समझो, तो आम आदमी तुमसे कुछ मांग तो नहीं सकता, तुम भी जानते हो। तो ऑफ ड्यूटी पुलिस ऑफिसर जब वो ड्यूटी पे नहीं है ना, उस पर ऑफ ड्यूटी मतलब मैं कब बताऊँ, जब उसके पास ड्रेस भी नहीं है ना, उसने ड्रेस भी नहीं पहना, तब भी वो कुछ नहीं कर सकता। तो ऑफ ड्यूटी अगर कोई पुलिस ऑफिसर आए तुमसे ज़्यादा बदतमीजी या फिर तुम्हारा चाबी निकाले या समथिंग एल्स, तो उसको सीधा बोलना भाई हमको कानून पता है, हमको मत बताओ क्या करना है और चाबी चुपचाप लगाओ। तुम लीगली उस पर केस कर सकते हो, ऐसा मेरा दोस्त ने बताया था। अंकल को देखो एकदम एटीट्यूड ईगो में चल रहे भाई।
ट्रैफिक कुछ ज़्यादा ही हो रही है वैसे अभी। कम से कम 200 का पेट्रोल फूक गया होगा। एक तो देती है माइलेज 25 का 20 का है। रुको मैं माइलेज दिखाता हूँ तुम लोगों को। RC 390 BS3 2015 की गाड़ी, मैं अभी हाइपर राइड कर रहा था। माइलेज दिखाता हूँ तुम लोगों को। ये रहा माइलेज। ओके आ गया। सो माइलेज देखो गाइस 22 किलोमीटर पर लीटर। और क्या चाहिए जिंदगी में तुम लोगों को? तुम्हारी वाट लगाने के लिए इतना माइलेज बहुत है। 22 का माइलेज है भाई RC 390 का। मैं तुमको बताऊं, वैगनर का इंजन भाई 3 सिलेंडर होता है, उसका भी माइलेज मोर देन 30 मिल रहा है आजकल CNG पे। पेट्रोल पे भी वो 25 या 30 के दे ही देती है। ये भाई एक ही सिलेंडर है, इसकी बहन की इतना पीती है ये, क्या बोलने का। हर हफ्ते में मेरे को कम से कम 1500 या फिर 1000 तो भाई 1500 से 1000 के बीच में लग ही जाता है हर एक हफ्ते। महीने का 4-5 हज़ार तो पेट्रोल में ही निकल जाता है अपना, अगर इसको कंटिन्यू में रखता हूँ मेरे पास तो। नहीं तो ज़्यादा करके मैं दे ही देता हूँ भाई अपने रिजवान भाई को, वही चलाते रहते हैं। फिलहाल मैं हवा भरने की सोच रहा हूँ, कहाँ पे हवा मिलेगी वो देख लेते हैं। अब हवा अभी नहीं, बाद में भरेंगे।